स्वागत है साथियों आज की इस हमारी वीडियो में। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं CCRH LDC की टाइपिंग की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के बारे में। CCRH LDC एग्जाम्स इसके हो चुके हैं। 16 से 18 दिसंबर को इसके एग्जाम्स थे इसके। जनवरी के एंड तक इसका रिजल्ट आ जाएगा। जनवरी के एंड तक इसका रिजल्ट आपका आने वाला है। कट ऑफ मैं पहले ही बता चुका हूँ, 90 के अप्रोक्स रहने वाली है। अप्रोक्स 90 वाले सेफ हैं। 90 वाले अपने आप को सेफ मान के चलेंगे, टाइपिंग की प्रैक्टिस करेंगे। टाइपिंग के बारे में बात करें, टाइम कितना मिलने वाला है? टाइम आपको मिलने वाला है 10 मिनट्स। 10 मिनट का आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। इंग्लिश में आपको कितनी स्पीड चाहिए? इंग्लिश में आपको चाहिए 35 वर्ड पर मिनट। हिंदी में कितनी चाहिए? 30 वर्ड पर मिनट। सबसे बड़ा डाउट क्या आ रहा है बच्चों का कि बैक स्पेस अलाउ है या नहीं अलाउ है? देखो, बैक स्पेस बिल्कुल अलाउ है। ये कोई BSF की टाइपिंग नहीं है जिसमें बैक स्पेस अलाउ नहीं होगा। सिर्फ BSF की ऐसी टाइपिंग होती है जिसमें बैक स्पेस अलाउ नहीं होता। ये आपकी CCRH की टाइपिंग है और इसमें बैक स्पेस आप बिल्कुल यूज कर सकते हो, जितनी मर्जी बार यूज करो आप, पर कोशिश ये रखना कि आप मिस्टेक कम से कम करो या मिस्टेक करो ही ना। बैक स्पेस जितनी मर्जी बार यूज करो, बस मिस्टेक मत करो। ये आपका टाइम अलॉट होने वाला है इसमें 10 मिनट्स। 10 मिनट में आपको करने हैं। अगर आप इसमें करोगे 35 वर्ड पर मिनट में, तो आपको इंग्लिश में कितने वर्ड्स लिखने हैं? इंग्लिश में आपको लिखने हैं 1750 वर्ड्स इन 10 मिनट्स। अगर आप हिंदी में करना चाहो तो आपको इसके 1500 वर्ड्स हो गए आपके 10 मिनट के अंदर। देखिए जी, ये आपकी टाइपिंग क्लियर हो गई। और ये स्क्रीन टू स्क्रीन होने वाली है। स्क्रीन टू स्क्रीन मतलब कंप्यूटर की स्क्रीन के नीचे एक पैसेज लिखा रहे, ऊपर लिखा रहेगा, उसे देख के आपको नीचे टाइप करना होगा। ऊपर जो पैसेज है सेम टू सेम आपको नीचे टाइप करना है। जैसे यहाँ पे कोई पैसेज लिख दूं, उसी को देख के आपको नीचे टाइप करना है। पेपर से स्क्रीन पे नहीं होती, पेपर से स्क्रीन पे होती है DSSB JSA में। DSSB के एग्जाम में पेपर टू स्क्रीन टाइपिंग हो रही है, जो अब तक का इसका शेड्यूल है DSSB का। ये आपका CCRH है। CCRH वाले में आपकी स्क्रीन टू स्क्रीन टाइपिंग है और 10 मिनट्स का आपको टाइम मिल रहा है। 1750 वर्ड्स आपको लिखने हैं। 35 वर्ड पर मिनट की आपकी स्पीड मांगी हुई है। 5 वर्ड्स को 4 वर्ड, जैसे मैं लिख दूं वर्ड और एक स्पेस, इसको ये एक वर्ड में काउंट करते हैं। एक वर्ड में कैसे काउंट करते हैं? 4 अक्षर हो गए और एक इसका स्पेस हो गया, इन पांचों का मिला के एक वर्ड बनता है। ऐसे ही आपको 1750 वर्ड लिखने हैं। 1750 तो कैरेक्टर्स हो गए ना ये? हाँ, वही 1750 वर्ड्स। हाँ, ये 35 हो जाएगी ना। 35 दाम 350। फिर ये कैरेक्टर आएगा आपका। ये क्या हो गया आपका? कैरेक्टर। की डिप्रेशन हो गए। फिर ये हो गया आपके की डिप्रेशन, क्योंकि 35 दाम 350 वर्ड, तो आपको 350 लिखने हैं। वर्ड कितने लिखने हैं? 350 वर्ड्स। तो एक वर्ड इनका है 5 उसमें लेटर है, 4 लेटर प्लस एक स्पेस, इसका मान लाके इन्होंने एक वर्ड बनाया। तो आपको 350 वर्ड लिखने हैं। कितनी देर में? 10 मिनट में आपको लिखने हैं। तो बेसिक सी बात यह है, जो भी बच्चे इंग्लिश में टाइप करेगा, मैं मान के सकता हूँ कि भाई बहुत सारे बच्चे इसमें इंग्लिश में ही टाइप करने वाले होंगे। ज्यादातर बच्चे जो इंग्लिश में टाइप करेंगे उन्हें 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए। स्क्रीन टू स्क्रीन टाइपिंग होगी। पेपर का इसमें कोई रोल नहीं है। ऊपर पैसेज लिखा रहेगा, उसे देख के आपको नीचे टाइप करना है। दैट्स इट। इसके अलावा कोई और आपकी क्वेरी हो तो जरूर बताना। जय हिंद।